तो मस्ती चेक कर माड़ा चंगा बकरियां का शौक भी है। झोटे वावा तैयार करके रखे हुए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आए हैं अपने एक प्यारे दोस्त के फार्म हाउस पे। चले हम आपको उसका फार्म विज़िट कराते हैं। बहुत प्यारे प्यारे जानवर हमने देखे हैं, आपको भी विज़िट कराते हैं। चलें। ये देखिए जी अदनान साहब का डेरा है। ये इनका भैंसा खुद का तैयार किया हुआ है। अच्छा, ये एक भैंसा तैयार किया हुआ है, ये मारता है। ये दूसरा है, चेक करें माशाल्लाह बच्चे हैं सारे। और ये सारे 14 नंबर फीड पे तैयार हुए हैं माशाल्लाह, बहुत प्यारे हैं। देख पता हुण पता लग गया इन्होंने वीडियो बनाने लगे तो लड़नों हट गया। तो मस्ती चेक करना। अच्छा, सारे ही किसी ने किनू फड़िया, किसी ने किनू फड़िया है, अपनी अपनी मस्ती में लगे है। ये टोटल किन्ने है? अच्छा, तो ले किन्ने सी हैं? 21 बाकी 2 हलाल भी नहीं किते। हाँ, ये देखे समान माशाल्लाह सारे ही सोने हैं, सारे ही। ये फिर कुर्बानी वास्ते सारे है या? हाँ आज तो भैया ने बाल काट देने कुर्बानी के फोटो बना हैं। कुर्बानी दी भाई बहुत बना गया 30 लाख में हो गए पहुंचे तो हूं करेंसी शार्ट हो गई। नहीं ये फिर अपना की नाम किन्ने दिनों दे स्टार्टर हो 5 महीने दे हैं? 5 महीने 5 महीने हो गए पाए माशाल्लाह चंगी ग्रोथ है 5 महीने दी। अजे तो बीमार रहे बच्चे लैंपी जा गए थी और डब्बा भी आ गया सी। अच्छा, वो भी वो परला भी आया और गोरा भी आया अभी आया है माशाल्लाह सारे ही सोने। 30 लाख में देंगे ना। झोटे वावा तैयार करके रखे हुए। अच्छा, ये सारे ईद वास्ते तैयार करके रखे हैं। माड़ा चंगा बकरियां का शौक भी है। जिम्मेदारी मेरी है। पेट ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਰੇ ਨਿਕਲੇ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਉਹ ਗਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ। ਬੱਕਰੀਆਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕਹਿ ਕੀ ਖਾਤਾ ਹੀ ਕੁੜੀ ਆ ਨਾ ਡਾਊਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਗੁਲਟਰੀ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦੇ ਬੋਲ ਹੀ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਇਹ ਬੋਲਾ ਨਹੀਂ ਦਾ। ਹਾਂ ਇਹਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਕਰਨਾ। ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਹੈ ਜੇ ਬੋਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ। ਹਾਂ ਇਹ ਤੇ ਰਾਖੀ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਕਰਦੇ ਆ। सही माशाल्लाह, सारे डंगर बहुत प्यारे हैं, सारे जानवर बहुत प्यारे हैं माशाल्लाह। ये देख सकते हैं, ये डेरा तैयार किया। ये 14 नंबर फीड और ये मड डालते हैं सिर्फ इन्हें। और माशाल्लाह इनकी सेहत देखें, ये मड है, ये शुगर मिल से लेके आते हैं। हम घर पहुंच चुके हैं, रात हो गई है। आज का व्लॉग यहीं एंड करते हैं दोस्तों। हमारी वीडियो पसंद आई हुई तो लाइक कर देना और हमारे चैनल खूबसूरत देहात को सब्सक्राइब कर देना।